हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। स्वागत है आप सबको मेरे ब्लॉग में एनीवेयर। तो एक बार फिर से शुरुआत की है ब्लॉग की। ये हम स्टेशन पे आए हुए थे। अब आए तो कुछ काम ही थे, बट काम हो चुका है हमारा। तो ये देखो ट्रेन का टाइम है, तो सोचा उसे कैप्चर कर लिया जाए। ये हमारे निमित जी प्लेइंग कर रहे हैं कुछ। वो देखो सामने ट्रेन आपको दिख भी जाएगी, वो बिल्कुल सामने। देखो मौसम बिल्कुल ही बढ़िया बना हुआ है। ये देखो निमित खेल रहे हैं। तो आओ मिलते हैं आपको ट्रेन के वेलकम के साथ। तो देखो ट्रेन आ चुकी है। ये ट्रेन है फरक्का एक्सप्रेस, जो कि बठिंडा से चलकर 3:30 अप्रोक्स चलती है और अयोध्या होते हुए बलूरघाट जाती है।